Assalamu alaikum. How are you kids? I hope you all are fine and good with the grace of Allah Almighty. So dear kids, today we are going to learn the sound of these two letters, which is O and A. आज हम लेटर O और A की साउंड को पढ़ेंगे, उसके बारे में सीखेंगे। जब लेटर O और लेटर A आपस में फ्रेंडशिप कर लेते हैं तो इनकी साउंड होती है O। क्या साउंड बन जाती है? O। जब लेटर A और O आपस में फ्रेंडशिप कर लेते हैं तो इनकी साउंड बन जाती है O। O। वैसे अगर हम इनको सेपरेटली पढ़ें तो हमें पता है O की साउंड होती है O और A की साउंड होती है ए। लेकिन जब ये फ्रेंडशिप कर लेते हैं तो इनकी साउंड बन जाती है O। क्या साउंड बन जाती है? O। Oh, did you see the billy goat? Oh, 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 did you see the billy goat under the old oak tree? Oh, did you see the billy goat? Oh, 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 did you see the billy goat under the old oak tree? Oh, did you see the billy goat? Oh, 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 oh. Now I'm going to tell you the action of O. जब हमसे कोई चीज़ गलत हो जाती है ना, जब कोई चीज़ गलत नज़र आ रही होती है तो हम अपने मुंह के पास हाथ ले जाके क्या कहते हैं? ओ। जैसे कुछ गलत हो जाए तो हम क्या बोलते हैं? ओ। तो जो ओ होता है वो किसका एक्शन होता है? इन टू लेटर्स का। ओ। ओ। डू इट विद मी, मेरे साथ साथ करें। ओ। Okay, tell me. How many letters in this word? इस word में कितने letters हैं? There are 4 letters in this word. 1, 2, 3 and 4. कितने letters हैं इस word में? 4. And how many sounds in this word? इस word में कितनी sounds हैं? There are 3 sounds in this word. S, O, A and P. कितनी साउंड हैं इस वर्ड में? 3 साउंड हैं. This is letter S and the sound of letter S is S. क्या साउंड है लेटर S की? S. These letters are O and A. And the sound of these letters are O. This is letter P and the sound of this letter is P. Now I am going to blend all these sounds. अब मैं क्या करने लगी हूँ? इन सारी sounds को blend करने लगी हूँ. कैसे करूँगी मैं? अब मैं आपको बताती हूँ. Okay dear kids, tell me. Which letter is this? आपको कौन सा लेटर नज़र आ रहा है? This is letter P. This is letter P. And the sound of letter P is, क्या साउंड होता है P का? P का साउंड होता है P. The sound of letter P is P. Okay, tell me what are the sound of these letters? इन दोनों letters O और A का क्या साउंड होता है? The sound of these letters are O. क्या साउंड होता है? O. अब मैं क्या करूँगी? O और P के साउंड P को ब्लेंड करूँगी तो क्या बन जाएगा मेरे पास? ओप. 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 इज़ दैट अ राइट वर्ड? क्या ये सही वर्ड है ओप? क्या इसका कोई मीनिंग होता है? नहीं, ये तो इनकम्प्लीट वर्ड है ना. सो अब हम क्या करेंगे? इस वर्ड को कंप्लीट करेंगे. कैसे? नेक्स्ट साउंड पढ़ के. ओके. Which letter is this? This is letter S. This is letter S. And the sound of letter S is S. क्या sound होता है letter S का? S. Now I am going to blend all the sounds. अब मैं क्या करूँगी? सारे sounds को आपस में blend कर दूँगी. Then the word will be S. O.
ope, soap, soap, soap. The word will be soap. Okay, tell me what is the meaning of soap? सोप का क्या मतलब होता है? सोप का मतलब होता है साबुन. क्या मतलब होता है? साबुन, जिससे हम हैंड वॉश करते हैं ना, वो साबुन. ओके, लेट्स मूव टू द अनदर वर्ड. अब हम एक और वर्ड पढ़ने वाले हैं. ओके, टेल मी हाउ मेनी लेटर्स इन दिस वर्ड. इस वर्ड में कितने लेटर्स हैं? देयर आर 4 लेटर्स इन दिस वर्ड. इस वर्ड में भी 4 लेटर्स हैं. 1, 2, 3 एंड 4. कितने लेटर्स हैं इसमें? 4 लेटर हैं. एंड हाउ मेनी साउंड्स इन दिस वर्ड. इस वर्ड में कितनी साउंड्स हैं? देयर आर 3 साउंड्स इन दिस वर्ड. 1, 2 एंड 3. कितनी साउंड्स हैं इस वर्ड में? 3 साउंड्स हैं. लेट्स रीड द होल वर्ड. अब हम इस वर्ड को पढ़ते हैं. ओके, टेल मी विच लेटर इज़ दिस. ये कौन सा लेटर है जो आपको नज़र आ रहा है? येस, दिस इज़ लेटर टी एंड द साउंड ऑफ लेटर टी इज़ ट. साउंड ऑफ लेटर टी इज़ ट. व्हाट आर द साउंड ऑफ दीज 2 लेटर्स. इन 2 लेटर्स का क्या साउंड होता है? द साउंड ऑफ दीज 2 लेटर्स आर ओ. इन 2 लेटर्स का साउंड होता है ओ. नाउ आई एम गोइंग टू ब्लेंड ट एंड ओ साउंड. मैं ओ और ट के साउंड को क्या करूँगी? ब्लेंड करूँगी. देन क्या साउंड होगा? ओट, ओट, ओट. बट ये तो इनकम्प्लीट वर्ड है ना. नाउ वी हैव टू कंप्लीट अवर वर्ड. ओके, सो दिस लेटर इज़ बी एंड द साउंड ऑफ लेटर बी इज़ ब. The sound of letter B is B, and our word will be boat, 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 boat. Our word will be boat. What is the meaning of boat? Boat क्या होती है? आपने देखी है boat? Boat कहते हैं कश्ती को. कश्ती कहाँ चलती है? पानी में चलती है ना. बहुत सारी लेक्स पे होती है, रिवर्स में होती है, सी में होती है. आप लोगों ने देखी है बोट? किस किस ने देखी है और कौन कौन बैठा है बोट में? ओके, टेल मी हाउ मेनी लेटर्स आर इन दिस वर्ड. कितनी लेटर्स हैं इस वर्ड में? देयर आर 4 लेटर्स इन दिस वर्ड. 1, 2, 3 एंड 4. कितनी लेटर्स हैं इस वर्ड में? 4 लेटर्स हैं. And how many sounds in this word? कितने sounds हैं इस word में? There are 3 sounds in this word. 1, 2 and 3. कितने sounds हैं? 3 sounds हैं. Let's read this word. Okay, tell me which letter is this? ये कौन सा लेटर है? दिस इज़ लेटर जी. दिस इज़ लेटर जी एंड द साउंड ऑफ लेटर जी इज़ ग. द साउंड ऑफ लेटर जी इज़ ग. नाउ टेल मी व्हाट आर द साउंड ऑफ दीज 2 लेटर्स. इन 2 लेटर्स का क्या साउंड होता है? ओ, ओ, गो, ग ओ, गो. एंड what is the sound of this letter? This is letter T and the sound of letter T is T. क्या sound है? T. And our word will be G-O-T. Goat. G-O-T. Goat. Goat. What is the meaning of goat? Goat का क्या मतलब होता है? Goat का मतलब होता है बकरी. किस किसने देखी है बकरी? बकरा या बकरी किसने देखी है? बकरी तो सबने देखी होगी, है ना. नाउ टेल मी हाउ मेनी लेटर्स इन दिस वर्ड. इस वर्ड में कितने लेटर्स हैं? देयर आर 4 लेटर्स इन दिस वर्ड. कितने वर्ड लेटर्स हैं इस वर्ड में? 4 लेटर्स. एंड हाउ मेनी साउंड्स इन दिस वर्ड. कितनी साउंड्स है इस वर्ड में? देयर आर 3 साउंड्स इन दिस वर्ड. 1,
2 and 3. कितनी साउंड्स हैं इस वर्ड में? 3 साउंड्स है. लेट्स रीड इट विद मी. ओके, टेल मी विच लेटर इज दिस? ये कौन सा लेटर है? Yes, this is a letter C. This is a letter C. And the sound of letter C is ख. C का sound क्या होता है? ख. Okay, tell me what is the sound of these two letters? इन 2 letters का क्या sound होता है? O. The sound of these 2 letters are O. ख, O. ख, O. Ko. Ko. What? Which letter is this? ये कौन सा letter है? This is letter T, and the sound of letter T is th. Sound of letter T is th, and our word will be k o t. K o t. Coat. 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 What is the meaning of coat? कोट का क्या मतलब होता है? कोट का मतलब होता है, क्या मतलब होता है कोट का? कोट का मतलब होता है जैसे हमारे विंटर्स क्लॉथ होते हैं ना, सर्दियों के कपड़े, उनके अंदर हम पहनते हैं कोट जो हमें सर्दी से बचाता है, जिससे हम गर्म रहते हैं. उसको क्या कहते हैं? कोट. हम सर्दी में वेयर करते हैं ना, विंटर्स में वेयर करते हैं. आप सबको पता होगा और आप सबके पास होगा भी. किस किस के पास है कोट? किस किस कलर का कोट है आप सबके पास? ओके डियर किड्स, टेल मी हाउ मेनी लेटर्स इन दिस वर्ड? कितने लेटर्स हैं इस वर्ड में? देयर आर 6 लेटर्स इन दिस वर्ड. कितने लेटर्स हैं इस वर्ड में? 6 लेटर्स हैं. एंड टेल मी हाउ मैनी साउंड्स इन दिस वर्ड? इस वर्ड में कितनी साउंड्स हैं? देयर आर 4 साउंड्स इन दिस वर्ड. अब आप लोग मुझसे कहेंगे टीचर 4 साउंड्स कैसे हैं इस वर्ड में? ओके, लेट मी टेल यू. देखिए, टी और एच भी एक साउंड होती है. टी एच मिलके भी एक साउंड बनाते हैं. जब टी और एच फ्रेंडशिप करते हैं ना, तो एक सॉफ्ट साउंड बनाते हैं और एक हार्ड साउंड बनाते हैं. जो सॉफ्ट साउंड होती है ना, वो होती है थ, और जो हार्ड साउंड होती है वो होती है द. जब टी और एच आपस में फ्रेंडशिप करते हैं ना, ये भी 2 साउंड्स बनाते हैं, एक सॉफ्ट और एक हार्ड. जो सॉफ्ट होती है वो थ होती है, और जो हार्ड साउंड होती है वो द होती है. बट अभी मैं आपको टी एच का साउंड नहीं पढ़ा रही, मैं आपको इस टाइम और ए का साउंड बता रही हूँ, है ना. तो जब टी एच का साउंड करेंगे तब मैं आपको उसकी डिटेल बताऊँगी. फ़िलहाल हम ओ ए का साउंड पढ़ रहे हैं, और ओ और ए जब आपस में फ्रेंडशिप करते हैं तो इनका साउंड हो जाता है ओ. क्या साउंड हो जाता है? ओ. सो इस तरह से इस वर्ड में कितने साउंड्स हैं? देयर आर 4 साउंड्स इन दिस वर्ड. 2 हमने पता लगा लिए, एक टी एच, एक ओ ए, और एक साउंड होता है आर का, और एक साउंड होता है टी का. नाउ लेट्स रीड द वर्ड. अब इस वर्ड को मिलके पढ़ते हैं. कैन यू रीड दिस वर्ड बाय योर सेल्फ? क्या आप इस वर्ड को खुद से पढ़ सकते हैं? कौन कौन पढ़ सकता है इस वर्ड को खुद से? ओके, आई कैन रीड इट. मैं तो पढ़ सकती हूँ, मैं आपको पढ़ के भी बताती हूँ, ठीक है? फिर आप लोग भी मुझे बताइएगा कि आप लोग पढ़ सकते हैं कि नहीं पढ़ सकते. ओके, टेल मी विच लेटर इज़ दिस? आपको मेरे बोर्ड पे कौन सा लेटर नज़र आ रहा है? दिस इज़ लेटर टी. दिस इज़ लेटर टी, एंड द साउंड ऑफ लेटर टी इज़ ठ. द साउंड ऑफ लेटर टी इज़ ठ. टी का साउंड होता है ठ. एंड एज यू ऑल नो, द साउंड ऑफ दीज 2 लेटर्स आर ओ. और ए के साउंड को क्या कहते हैं? ओ. तो अगर हम ठ और ओ के साउंड को ब्लेंड करते हैं तो हमारे पास क्या साउंड बन जाता है? ओट. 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 ओके, टेल मी विच लेटर इज दिस? दिस इज लेटर आर. दिस इज लेटर आर, एंड द साउंड ऑफ लेटर आर इज r. The sound of letter R is
R. And our word will be wrote. Wrote. But wrote तो कोई word नहीं होता ना. चलें अपने word को complete करते हैं. The sound of these two letters are th. T और H का sound क्या होता है? th. th. R. Oat. th. R. Oat. th. Wrote. th. Wrote. Throat. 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 Our word will be throat. What is the meaning of throat? Throat का क्या मतलब होता है? Throat का मतलब होता है गला. हम कहते हैं ना हमें थ्रोट इन्फेक्शन हो गया है, हमसे बोला नहीं जा रहा, हमें खांसी हो रही है, कफ हो रही है, तो वो किस वजह से होती है? जब हमें थ्रोट इन्फेक्शन होता है. थ्रोट कहते हैं गले को. किसे कहते हैं? गले को. Goat. O goat. O toast. O toast. O boat. O boat. O coat. O coat. O toad. O toad. O soap. O soap. O goal. O goal. One more time. O road. O road. O goat. O goat. O toast. O toast. O boat. O boat. O coat. O coat. O toad. O toad. O soap. O soap. O goal. O goal. One more time. O road. O road. O goat. O goat. O toast. O toast. O boat. O boat. O coat. O coat. O toad. O toad. O soap. O soap. O. सो डियर किड्स, आई होप कि आपको आज का टॉपिक समझ आया होगा. साउंड ओ और ए के बारे में पता चला होगा. जब ओ और ए आपस में फ्रेंडशिप कर लेते हैं तो इनका साउंड बन जाता है ओ. ओके, अब ये आपको ना मैं एक असाइनमेंट दे रही हूँ, एक एक्टिविटी आप लोगों के लिए. ठीक है, आप लोगों ने अपनी नोटबुक्स पे ना इंग्लिश की इस तरह से ये सारे वर्ड्स लिखने जो आपको सामने नज़र आ रहे हैं. मैं आपको पढ़ के नहीं बताऊंगी ये कौन से वर्ड्स हैं. ये आपके लिए ना एक रीडिंग एक्टिविटी. आप लोगों ने ना मुझे ये वर्ड्स पढ़ के बताने हैं. ठीक है, आप लोगों ने विदाउट एनी हेल्प, किसी की हेल्प लिए बगैर ये सारे वर्ड्स मुझे ख़ुद पढ़ के बताने हैं. ठीक है.